हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। पहले तो मैं आपसे माफ़ी मांगना चाहता हूँ क्योंकि मैं कुछ दिनों से आपके लिए वीडियोस नहीं ला पाया। तो आज कुछ लोगों ने मुझे फेसबुक पे मैसेज किया इस टीम के बारे में, तो मैं आपको कल होने वाले मैच की टीम दूंगा। मैंने इसके थोड़ा लेट हो गया हूँ, लेकिन फिर भी 8 घंटे बाकी पड़े हैं, तो आप अच्छे से लगा सकते हो क्योंकि प्लेइंग 11 लेना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। जो मैच के पहले ही पूरा कन्फर्म हो पाता है। और जी हांगकॉन्ग T20 जो हो रहा है उसका HKI वर्सेस GGL, उसके लिए मैं आपको आज टीम दूंगा। और उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जहाँ पे मुझे HKI टीम जो है उसके जीतने के बहुत ज़्यादा चांसेस लग रहे हैं। GGL की टीम्स जो हैं वो उसके प्लेयर जो कुछ अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दे पा रहे, एक दो बैट्समैन को छोड़कर बाकी कुछ खास नहीं कर रहे हैं, और बॉलर भी बहुत अच्छे नहीं हैं। तो इनकी पूरी की पूरी विकेट्स गिरती हैं। जो जितने भी इनके मैचेस हुए हैं सभी में 10 की 10 विकेट गिरी हैं। और HKI ने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। तो मैं आपको जी टीम अपनी क्या बनाई है ये एडिट करके दिखा देता हूँ। ये देखिए, यहाँ पे जो ऑप्शन है इस मैच में टीम बनाने की सबसे परेशानी इस बात की आ रही है कि आपको क्रेडिट जो है वो काफ़ी कम पड़ेगा। आप अच्छे अच्छे प्लेयरों को आपको छोड़ना पड़ेगा। अगर आपने किसी अच्छे प्लेयर को लेना है तो दूसरा अच्छा प्लेयर छोड़ना पड़ता है। तो काफ़ी क्रेडिट की यहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है। तो मैंने विकेट के तौर पे कुमार संगकारा को रखा है, और बैट्समैन मिसबाउल हक, एन बॉल, और यहाँ पे मुझे जैसी रेडर को छोड़ना पड़ा है। और आप चाहें तो इसे रख सकते हो। उसके अलावा मुझसे को आप रख सकते हो। और उसके बाद मैंने करगरम को रखा है और मोहम्मद साद इनको रखा है। ये कुछ खास नहीं कर पा रहे हैं पिछले मैचेस में, लेकिन फिर भी काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं। और क्रेडिट की वजह से कोई प्लेयर मेंटेन नहीं हो रहा तो इनको लेना ही पड़ा। तो ऑलराउंडर्स में मैंने निर्धर को रखा है और अनुष्मान रथ इनको रखा है। ये काफ़ी अच्छा GGL की तरफ से परफॉर्मेंस दे रहे हैं। पूरी टीम इनके सर पे है, इनके कंधों पे है। और साइद अजमल बहुत अच्छे बॉलर हैं, आप इनको ज़रूर लीजिएगा। फिर अजीम्स रफाक इनको लीजिए, कैल क्रिस्टी एंड तनवर अजबल। तो HKI के मैं 3 बॉलरों के साथ जाऊंगा क्योंकि GGL के जो बैट्समैन हैं वो कुछ अच्छे खास नहीं हैं, तो उनकी विकेटें गिरती हैं। तो इनके ज़्यादा बॉलर्स आप रखें तो बेटर होगा। तो इसके बाद मैंने इन बेल को वाइस कैप्टन बनाया है और आसमान रथ को कैप्टन बनाया है। आप चाहें तो वाइस कैप्टन मोनिंदर को भी बना सकते हैं, या फिर आप अपना कैप्टन मिसबाउल हक को बना सकते हैं। और कुमार संगकारा भी इस ऑप्शन में आता है। तो अगर आप चाहते हो कि मैं अगले कुछ मैचेस की वीडियोस बनाता रहूं तो मेरे वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर मैच के पहले कोई भी अपडेट रहती है तो मैं पिन कर दूँगा, तो आप कमेंट बॉक्स चेक कर लीजिएगा। किसी भी सवाल वगैरह के लिए आप मुझे मैसेज कर सकते हो।